दोस्तों, मैंने एक क्यूब का ऑर्डर दिया था जो कि वो डिलीवरी आज हुआ है। तो चलो उस क्यूब को अनबॉक्सिंग करते हैं। रुको जरा, सब्र करो, इधर डिब्बे का शूटिंग चालू है। तो ये है था हमारा डिब्बा, लेकिन ये साला तो चुरा के भाग रहा है, मैं पकड़ो बे। तो हमारा चोर आ चुका है, तो इससे ही अनबॉक्सिंग करते हैं इस क्यूब को। अरे चोर भैया, जल्दी से डिब्बा खोल दे। तो हमारे चोर वाले भैया जी इधर बॉक्स को ओपन कर चुके हैं, क्यूब को निकाल चुके हैं। अब हमारा चोर भैया इस क्यूब को घुमा देंगे 1 2 3 4 5 करके। अबे चोर भाई रुक जा।